भली करी आए जियानु खुशामदीद बगैर लाग रहे अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पाकिस्तान फर्स्ट एंड ओनली फिशिंग चैनल। एक मिनट अहमद भाई, ये गलत बात है। फैजान भाई की कॉपी क्यों कर रहे हैं आप? भाई फैजान भाई आए नहीं तो उनकी कॉपी तो करनी पड़ेगी ना भाई। 1000 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं उनके और वो सेलिब्रेशन कर रहे हैं, इस वजह से वो आए नहीं खुशी में। बोला आज जो है मैं खुशी मनाऊंगा 1000 सब्सक्राइबर्स की। तो आज जो है हम लोग गडानी पे मौजूद हैं और यहाँ पे फिशिंग के लिए जा रहे हैं और हमारी बिल्कुल बोट रेडी है। ये हमारी स्पीड बोट आज रेडी है और हम इसमें आज बैठेंगे इंशाल्लाह। जो है आज गिस्सर के शिकार पे जा रहे हैं तो उम्मीद करते हैं आज बड़ा वीआईपी शिकार दिखाने वाला हूँ। तो बस अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो एंड तक देंगे, बहुत मज़ा आएगा इंशाल्लाह आपको। ये मामा ने कनरचा मार दिया। क्या कौन सी है? वो देखा ना, जाली होगी, इसमें जाली पड़ी है। ओ फुगिया फुगिया मारा, फुगिया भाई ने अंदर से भाई वो स्लास से निकाल। ये लो हाथ जाइए तो साइज के लग रहे हैं यार। साइज तो टाइट है मामा यहाँ पे। हाँ? अभी देखते हैं हमने क्या निकाला। साइज ए छोटा फुगिया, छोटा फुगिया। वाला साइज, चलो बड़ा भी निकालेंगे, अभी शुरुआत की है। टच नहीं करना यार, इसको निकाले मत यार। यार प्लास तुम लोगों ने नोज प्लास नहीं लाया। ओ मामा ने गिस्सर निकाल लिया। गिस्सर का घर है, तुम लोग मारो उधर। ओए नोज प्लास दे। कार्ड तो रिलीज करा लूं। आपके पास है? वो है आंकड़ा। आंकड़े वाला नहीं है यार। ओए ओए मामा जबरदस्त फुगिया मारा है, जबरदस्त। ये साइज चेक करा, साइज चेक। ओ दादा इससे बड़ा भी हमें भी निकालने वाला, खबर करो। अब काटा भी आ गया ना। नोज प्लस दे, नोज प्लस। ये रहा ये निकाल। ये ऊपर ही है काटा। नहीं वो तो मैं निकाल लूंगा, मैं कपड़ा देखना। तो मुजम्मिल भाई को बड़ा दाना लग गया है और अब देखते हैं कि कितना बड़ा निकाला है इन्होंने। हाँ बड़ा ए फुगिया, फुगिया जाम है। हाँ फुगिया जाम है दादा। वो खिस्सी लगती है ना भाई, खिस्सी उसका टाइट लगेगा तब इधर डाल दो ना, समझ जाएंगे। साइड में चलिए, साइड चेक करो। ये बलूचिस्तान की दंदिया है। ये बलोचिस्तान की दंदिया, चेक करो भाई, चेक। आज खाने में हो माशाल्लाह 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 मामा जबरदस्त। कपड़ू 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 कपड़ू। अरे अहमद भाई बच्चे निकाल ले। हम तो निकाल नहीं आते बच्चे। अब ये फेंकियो नहीं है। ये लगाएगा। हाँ हाँ पोते। हाँ ना, ये हमारे रजा भाई है। हमने कहा आराम से उठ के जाएंगे। बड़ी घूम रही है। मामा ने निकाला। फुगिया फुगिया बड़ा दाना है, पकड़े जाने के लिए आराम से निकाला। आराम से ये बड़ा ओ जबरदस्त, क्या साइज निकाला है मत भाई, जबरदस्त।
जैसा भी आया तो निकल भी गया। पक्का हो किया, एक दफा एक जगह से सूली और एक दफा से उल्टा लटका दिया। सूली पे लटका दिया। ओह जबरदस्त भाई जबरदस्त जबरदस्त। ये मोहन है। और मजे की बात है मुजम्मिल भाई की तबीयत भी सही है। आज मेरी तबीयत भी सही है और बड़े बड़े साइज लग रहे हैं तो तबीयत तो सही होगी। भाई वो घिसर बाबा साइज का ओ जबरदस्त क्या मुजम्मिल घिसर भाई। निकाला दादा। मेरा भाई मस्त है मेरा आज तो मस्त है। किलो का तो होगा। नहीं किलो से कम है, आधा किलो। अबे नहीं दादा तुम मुड़ी भी अब देखो। आधा किलो होगा, आधा किलो। मामा है एक फोटो। ये मेरा भाई इंडिया निकाला। ए ओपन सीकर इंडिया कहलाता है ये। ये मेरा भाई मच्छी निकालते हुए ओए रॉन्ग हुक हो गया है। चल चाहिए सही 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 आ जा। कैसा हुक करा? बहुत जबरदस्त। ओए बदतमीज। आएगा कैसे नहीं आएगा। कबाब भी आएगा, मेरे को लेके आऊंगा मगर। दादा ऐसे कैसे जाएगा दाना। देख तुम्हें दूर क्यों जाने में रहना मामा ढोल लो बेटे आप अपनी, आप अपनी ढोल लो। आंकड़ा है करेगा इधर। ओ बाबा कान। अभी जो डोर डाली ना चाचा जो आपको बोल रहा था उसको निकालो। उसमें ये फंसा है। अच्छा ककान ककान है। कहा नहीं भैया मजा आ गया भाई। तुम लोग बोल रहे चलो चलो, आप निकालो।
गाइस कैसी लगी आज की फिशिंग और स्पीड बोट की राइड? मज़ा आ गया ना? तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।